अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आपसे एक मशवरा चाहिए, सलाह चाहिए आपसे। दोस्तों वीडियो अपलोड करने के बाद काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं नीचे व्यूअर्स के, जो सब्सक्राइबर भी हैं और नॉन सब्सक्राइबर भी। जैसे इस वक्त आप अगर ऊपर वाला कमेंट पढ़ें तो ये *7 ये कह रहे हैं कि ये कैसे पता करें कि इस फ्रीज़र में कितने HP का कंप्रेसर लगा है। दूसरा कमेंट दीपक कुमार का है, जो कि बिल्कुल *7 से मिलता जुलता सवाल है उनका भी, कि भाई जी कंप्रेसर के साइज़ HP में कैसे निकालते हैं, वीडियो बनाना, क्योंकि इन पर लिखा नहीं होता और कुछ शॉप वाले भी सलाह नहीं देते कि ये क्या मॉडल है। अब इन दोनों व्यूअर्स के जो कमेंट्स हैं या क्वेश्चन कह लें, इन दोनों का जो रिप्लाई है वो डिटेल के साथ तो कमेंट के अंदर ही देना तकरीबन नामुमकिन है। तो इसके लिए तो मुझे अलग से डेफिनेटली वीडियो ही बनानी पड़ेगी। लेकिन अगर इनकी बात की जाए, ये इस वक्त जो आपको ये बालाज कुरैशी का कमेंट नज़र आ रहा होगा, यस सर ऑल ट्रिपिंग प्रॉब्लम के ऊपर भी वीडियो बना दो प्लीज़। तो ये ऐसा कमेंट या ऐसा क्वेश्चन है कि जिसका जवाब जो है वो कमेंट के अंदर भी दिया जा सकता है और अलग से वीडियो में भी डिटेल से बताया जा सकता है। अगला कमेंट या क्वेश्चन ये तलत शहजाद हैं, पूछते हैं कि सर मेरा सवाल ये है कि अगर हम फ्रिज में R134 की जगह R22 या R410 यूज़ कर लें तो क्या होगा। बिल्कुल इसी तरह अगर AC में R22 या R410 की जगह R134 गैस यूज़ की जाए तो क्या होगा, इस बारे में तफसील से बताएं। तो ये भी ऐसा कमेंट या ऐसा क्वेश्चन है कि जिसके बारे में अलग से मैं क्वेश्चन एंड आंसर वाली वीडियो भी बना सकता हूँ और डायरेक्ट कमेंट के अंदर भी जवाब दे सकता हूँ, जैसे मैं आज तक देता आ रहा हूँ। इसी तरह अगला क्वेश्चन है सैयद फ़ेरोज़ का, बोलते हैं कि अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं इंडिया से हूँ, हैदराबाद से। भाई एक क्वेश्चन है कि इन्वर्टर AC का आउटर डायरेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं कि नहीं। तो इसका भी आंसर जो है वो बिल्कुल दिया जा सकता है, डिटेल के साथ भी और शॉर्टली भी, और कमेंट के अंदर भी दिया जा सकता है। डॉक्टर गणेश कहते हैं कि गैस लीकेज इन 2 वीक्स ओनली फ्राम 65 PSI टू 35 PSI। अब तक 2 बार ऐसा हुआ है, इसका क्या रीज़न हो सकता है। मैकेनिक ने भी 3 दिनों तक लीकेज चेक किया है, इंडोर आउटर और पाइप भी, फिर भी 2 वीक के बाद लीकेज हुआ, प्लीज़ हेल्प करो। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में चंद एक जो है वो कमेंट और चंद एक सवालात जो हैं वो दिखाए हैं कि जिनका रिप्लाई करना, कुछ का तो कमेंट के अंदर ही रिप्लाई करना मुमकिन है और कुछ का डिटेल के साथ कमेंट के अंदर जवाब देना नामुमकिन है। उसके लिए अलग से ही वीडियो जो कि क्वेश्चन एंड आंसर की बनानी पड़ेगी, वो ही उसमें उनको बेहतर जवाब मिल सकेगा। तो आपसे मशवरा ये चाहिए कि आप बताएं कि क्वेश्चन एंड आंसर वाली वीडियो का सिलसिला शुरू किया जाए, क्योंकि माशाल्लाह से अब तक चैनल के ऊपर तकरीबन 15,000 के करीब जो है वो सब्सक्राइबर हो चुके हैं, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो आपका मशवरा चाहिए कि आप बताएँ कि आपको इसी तरह कमेंट के अंदर ही सिर्फ रिप्लाई कर दिया करूँ, क्योंकि कमेंट करने के बाद जब मैं रिप्लाई करता हूँ उसी कमेंट के ऊपर, तो वो नोटिफिकेशन सिर्फ उसी सवाल करने वाले को जाता है, तमाम व्यूवर या सब्सक्राइबर को वो नहीं जाता। लेकिन अगर क्वेश्चन एंड आंसर की अलग सी वीडियो अपलोड होगी तो उसका फ़ायदा तमाम सब्सक्राइबर और तमाम व्यूवर्स को होगा। तो क्वेश्चन एंड आंसर की वीडियो का सिलसिला शुरू किया जाए या नहीं, या कुछ और टाइम के बाद शुरू किया जाए, इसके बारे में अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। आपकी कीमती राय हमारे सर आँखों पर। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।